ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮਨੁੱਖ ਹਰ ਹਾਲਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਹਰ ਕੀਮਤ ਤੇ ਰਸ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਬੇਰਸੀ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਕਿਸੇ ਪਹਿਲੂ ਤੇ ਕਿਸੇ ਸਮੇਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ। ਹਰ ਵਕਤ ਜਿਹੜੀ ਬੰਦੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਲਬ ਹੈ, ਇੱਛਾ ਹੈ, ਉਹ ਹੈ ਰਸ ਮਿਲੇ। ਔਰ ਰਸਾਂ ਦਾ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਬਾਣੀ 'ਚ ਬੜਾ ਵੇਰਵਾ ਹੈ, ਬੜੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਉਂਝ ਤੇ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਅਨੇਕਾਂ ਹੀ ਰਸ ਨੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਅਨੇਕਾਂ ਰਸਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਬਹੁਤ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹਸਤੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਤਿੰਨ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਸਰੀਰ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਮਨ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਆਤਮਾ ਹਾਂ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਰਸ ਤਿੰਨ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮੰਨੇ ਨੇ ਔਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੈਂ ਫਿਰ ਦੁਹਰਾ ਦਿਆਂ, ਬੇਰਸੀ ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਮੰਗ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮਨੁੱਖ ਬੇਰਸੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਜਿੱਥੇ ਬੇਰਸੀ ਹੋ ਜਾਏ ਮਨੁੱਖ ਬੇਚੈਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਮਨੁੱਖ ਰਸ ਦੇ 'ਚ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ, ਚਿਹਰੇ ਦੀ ਹਾਲਤ ਕੁਛ ਹੋਰ ਹੈ। ਮਨੁੱਖ ਬੇਰਸੀ 'ਚ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ, ਸਰੀਰ ਦੀ ਹਾਲਤ ਕੁਛ ਹੋਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਰਸ ਤੇ ਬੇਰਸਾ ਪਣ ਹਰ ਵਕਤ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਬਣਿਆ ਰਹਿੰਦਾ, ਕਦੇ ਰਸ ਕਦੇ ਬੇਰਸੀ। ਰਸ ਦੇ 'ਚ ਕੁਛ ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਚਮਕ ਹੈ, ਕੁਛ ਸਰੀਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਾਜ਼ਗੀ ਹੈ, ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਤਾਜ਼ਗੀ ਹੈ, ਪ੍ਰਸੰਨਤਾ ਹੈ। ਬੇਰਸੀ ਵਿੱਚ ਮੁਰਝਾਣਾ ਹੈ, ਅੱਖਾਂ ਮੁਰਝਾਈਆਂ, ਚਿਹਰਾ ਮੁਰਝਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਬੇਚੈਨ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਜਿਹਾ। ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਰਸ ਨਹੀਂ। ਤੋ ਰਸ ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦੀ ਮੰਗ ਹੈ, ਹਰ ਵਕਤ ਦੀ ਮੰਗ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਧਾਰਮਿਕ ਪੁਰਸ਼ ਤੇ ਐਸਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਰਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੈ, ਬੇਰਸੀ ਸੰਸਾਰ ਹੈ। ਰਸ ਈਸ਼ਵਰ ਹੈ, ਬੇਰਸੀ ਮਾਇਆ ਹੈ। ਰਸ ਨਿਰੰਕਾਰ ਹੈ, ਬੇਰਸੀ ਸੰਸਾਰ ਹੈ। ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵੀ ਵਿਆਖਿਆ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਿਰਣਾ ਕਰਾਂ ਕਿ ਰਸ ਤਿੰਨ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮੰਨੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਸਰੀਰ ਦਾ ਰਸ, ਇੱਕ ਮਨ ਦਾ ਰਸ, ਇੱਕ ਆਤਮਾ ਦਾ ਰਸ। ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਰਸਾਂ ਦੇ ਬਕਾਇਦਾ ਨਾਮ ਨੇ। ਜੋ ਸਰੀਰ ਦੇ ਤਲ ਦਾ ਰਸ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਕਾਮਨਾ ਦਾ ਰਸ, ਵਾਸ਼ਨਾ ਦਾ ਰਸ, ਕਾਮ ਦਾ ਰਸ ਕਹਿੰਦੇ। ਜੋ ਮਨ ਦੇ ਤਲ ਦਾ ਰਸ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਪ੍ਰੇਮ ਰਸ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਤੇ ਜੋ ਆਤਮਾ ਦੇ ਤਲ ਦਾ ਰਸ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਭਗਤੀ ਰਸ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਇਹਨੂੰ ਆਤਮਕ ਰਸ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ। ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਤਿੰਨਾਂ ਰਸਾਂ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਹੋਰ ਕੋਈ ਚੌਥਾ ਰਸ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਕੋਈ ਚੌਥਾ ਰਸ ਨਹੀਂ। ਕੁਛ ਰਸ ਐਸੇ ਨੇ ਜੋ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਕੁਛ ਰਸ ਐਸਾ ਹੈ ਜੋ ਸਾਡੇ ਮਨ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਰੱਖਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਕੁਛ ਰਸ ਐਸੇ ਨੇ ਜੋ ਸਾਡੀ ਆਤਮਾ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਰੱਖਦੇ ਨੇ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇਸੇ ਦਾ ਹੀ ਨਿਖੇੜਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਰਸ ਦੇ 'ਚ ਜੀ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਕਾਮ ਰਸ ਦਾ ਤਲੁਕ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਸਮੁੱਚੇ ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹੈ। ਪਸ਼ੂ, ਪੰਛੀ, ਬਨਸਪਤੀ, ਮਨੁੱਖ ਸਾਰੇ ਦਾ ਸਾਰਾ ਇਸੇ ਰਸ ਦੇ 'ਚ ਹੈ। ਸਰੀਰ ਦਾ ਜੋ ਪਦਾਰਥ ਨਾਲ ਮੇਲ ਹੈ ਤੇ ਸਰੀਰ ਦਾ ਜੋ ਸਰੀਰ ਨਾਲ ਮੇਲ ਹੈ, ਇਸ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਰਸ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਰਸ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਾਮਨਾ ਦਾ ਰਸ ਜਾਂ ਕਾਮ ਰਸ। ਮਨ ਦਾ ਜੋ ਮਨ ਨਾਲ ਮੇਲ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਮੇਲ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਰਸ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪ੍ਰੇਮ ਰਸ। ਤੇ ਆਤਮਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਮੇਲ ਹੈ, ਇਸ ਮੇਲ ਤੋਂ ਜਿਸ ਰਸ ਦਾ ਜਨਮ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਭਗਤੀ ਰਸ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਕਾਮ ਰਸ ਸਮਗਰ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਵਿਆਪਕ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਪ੍ਰੇਮ ਰਸ ਦੀ ਝਲਕ ਕਦੀ ਕਦਾਈ ਕਿਸੇ ਮਨੁੱਖੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਗਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ।
रह गई भगती रस किसी हद तक मनुखी दुनिया च यह गल सुपना ही हो गई है। एक एक करोड़ों च एक गल सुपना उड़ीकना पैंदा है बड़ी मुद्दत तक किसी ऐसे मनुख नू जिदी जिंदगी विच भगती रस हो गए। मैं देखता अपने देश दे हर शहर हर चौक जुतियां गंढन वाले चमार बैठे होंगे ने पर रविदास जैसा चमार नहीं जो जुतियां गंढदियां गंढदियां अगले का दिल दिमाग भी रब नाल गंढ देवे। और रविदास विच एक ताकत सी रविदास विच एक सत्या सी कोई उहदे कोल जुत्ती गंढाण वास्ते आ जाए तो उहदा मन भी रब नाल गंढ देंदा सी और बड़ी प्रसन्नता का जन्म होंदा सी। जुलाहे कपड़ियां नूं बुनण वाले मनुख मौजूद ने करीबन करीबन हर देश दे च पर कबीर जैसा जुलाहा कित्थे। हजामता करन वाले नाई तो सारी थां ते मौजूद ने पर सैन नाई जैसा नाई कित्थे जो अगम्मी भगती रस विच डुबे होया। कसाई बूचर समुची दुनिया विच मौजूद ने पर सदने जैसा कसाई कित्थे। नमाज पढ़न वाले निमाजी हर थां ते मौजूद ने पर बाबे फरीद जैसा निमाजी कित्थे जो नमाज पढ़े ते खुदा नाल जुड़ जाए। प्राचीन समय दुकानदार वस्तु तोल के देंदे सन तो तकड़ी तोलन वाले ते बहुते पर तोलदिया तोलदिया तेरा दा हिंसा निकले ते तेरे विच नीन हो जाए ऐसा दुकानदार कित्थे। गरज के बड़ी मुद्दत तक उड़ीकना पैंदा है कई दफा कई सदियां लंघ जांदियां ने जिस मनुख दे अंदर कोई भगती रस पैदा होया होवे। इस चक्कर च ना पैना हिंदुस्तान विच बड़े संत ने और इस वक्त 84 बंदे ते ऐसे ने जिहड़े अपने आप नूं भगवान कहिंदे ने परमात्मा कहिंदे ने। जिहड़ी गिणती होई ना पिछले दिनां च हिंदुस्तान विच 84 बंदे ऐसे ने जो अपने आप नूं भगवान कहिंदे ने रब कहिंदे ने। इह गल वखरी है इन्हां विचों इक भगवान मर गया पिछले दिन थोड़ी देर बाकी 83 भगवान मौजूद ने 83 रब मौजूद ने। इन्हां दे चों कुछ बंगाल दे च ने कुछ तमिलनाडु दे च ने कुछ पंजाब दे च ने कुछ उत्तरी भारत दे च ने आंध्रा प्रदेश दे च ने। भारत के हर सूबे विच एक दो रब बैठे ने एक दो भगवान बैठे ने। दावा बड़ा है बड़ी गल है पर जीवन विच कोई भगती रस होवे ऐसा दिखाई नहीं देता। तो मुख्तसर मैं अर्ज करा जो शरीर का पदार्थ नाल मेल है जबान का किसी पदार्थ नाल मेल है अखां का किसी रूप नाल मेल है कन्नां का किसी नाद नाल मेल है शरीर का किसी शरीर नाल मेल है इस मेल तो जिस रस का जन्म आता है इनू कहिंदे काम रस इनू कहिंदे कामना का रस। ये कीड़े मकौड़ियां की दुनिया विच भी है पशुओं की दुनिया विच भी है पंछियों की दुनिया विच भी है और बनस्पति की दुनिया विच भी है। और इस रस तो अगर मनुख उच्चा ना उठ सके मरदे दम तक तो फिर वह पशुओं तो कोई उच्चा नहीं है कीड़े मकौड़ियां तो कोई उच्चा नहीं। मैं ये नहीं कह रहा कि यह रस बिल्कुल त्यागण योग है नहीं इस रस तो मनुख का जन्म है जैसे कमल का जन्म चिक्कड़ विचों है पर फिर भी कमल चिक्कड़ ते पानी तो उच्चा होंदा। हिंदुस्तान विच ब्रह्म ज्ञान भगत गुरमुख वास्ते अगर कोई जिंदा तशरीह दिती जांदी है तो वह है कमल का फुल। और आप सुन के हैरान हो गए पुराने मंदिर ते गुरुद्वारियां दे जिहड़े गुंबद ने ना एक कमल के फुल ने कदी देखना दरबार साहब उपर जिहड़े गुंबद ने कमल के फुल बनाए जितने प्राचीन मंदिर ने जितने गुरुद्वारे ने कमल के फुल की इतनी प्रधानता तो हो गई इधर जन्म चिक्कड़ बेचों जड़ा चिक्कड़ बेचना पर उपर खेड़ा है सुगंधी है
जन्म ते मनुख दा काम वेचिए, जमदा ते मनुख काम वेचिए, ते जीए काम वेच, ते मरवे काम वेच जावे, तो क्षमा करनी ये पशुआं तो उच्चा नहीं उठ सकेगा, ये कमल नहीं बन सकेगा। जरा जरूर चिक्कड़ वेच नहीं, कमल चिक्कड़ वेच नहीं है, जन्म उसका जरूर चिक्कड़ वेचो है, पर चिक्कड़ तो उच्चा उठ गया, पानी तो उच्चा उठ गया, कुछ खेड़ा है। तो धर्म मंदिर जितने बने हुए हैं तो उन्होंने ऊपर जोड़ा गुंबद है, वो जोड़ा बने हुए कमल, वो प्रतीक है, इशारे ने समझाने का एक ढंग है कि ए बंदे तू इस ढंग नाल संसार विच रह। सिद्ध गोष्ठ विच बड़े सुंदर वाक ने, जोगियां ने, सिद्धां ने गुरु नानक ते तरह तरह के सवाल किए ने। उन्हां सवालों विचों एक यह भी सवाल है जो चरपटनाथ ने किया, गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज विच दर्ज है, दुनिया सागर दूतर कहिए क्यों कर पाइए पारो, चरपट बोले औधो नानक देहो सचा बिचारो। सिद्ध गोष्ठ गुरु नानक की अजीम रचना है, सिद्ध गोष्ठ गुरु नानक की महान बाणी है, ये साड़ी बदकिस्मती है, साढ़े को पढ़न की वेल कोई नहीं, समझन की वेल कोई नहीं। कुछ काम ऐसे होंगे ने जिदे वास्ते धन खर्च करना पैंदा है, ते धन खर्च करके वह काम हो जाते हैं, पर कुछ काम ऐसे ने धन खर्चन नाल नहीं होंगे, समा खर्चन करने दे नाल होंगे, वक्त खर्च करना पड़ेगा, समा खर्च करना पड़ेगा। धर्म समा मंगता है, गुरबाणी की विचार समा मंगती है, जैसे जैसे मनुख दे कोल समा हो रहा है वैसे वैसे मनुख गुरबाणी तो दूर जा रहा है, धर्म तो दूर जा रहा है। धर्म समा मंगता है, वक्त मंगता है, साधना मंगता है, तपस्या मंगता है। इस वास्ते गुरबाणी का साफ फैसला है कि कंचन स्यों पाए नहीं तोल, मन दे राम लिया है मोल, धन नाल धर्म नहीं मिलता, कंचन दे नाल धर्म नहीं मिलता। कुछ तपस्या करनी पैंदी है, मन अर्पण करना पैंदा है, समा खर्च करना पैंदा है, वक्त बंदे कोल नहीं, समा मनुख दे कोल नहीं। ते मन अर्पण करने का मतलब कि अपने विचार अर्पण करने, अपनी विचार अपनी मत, मैं फिर लफ्ज़ दोहरा दें, मत्था टेकने का इतना ही मतलब है, ए गुरु असी अपने विचार इत्थे रखे, इत्थे ही सुते, हुण असी तेरे विचार लेके जांदे, तेरी विचार के मुताबिक खावांगे, पियांगे, सोवांगे, जागांगे, जो कुछ भी करांगे तेरी विचार के मुताबिक करांगे। इनू कहन भी फलाने की जिंदगी के गुरमत से पूरी उतर गई, उहदा हर कर्म गुरमत अनुसार है, गुरमत अनुसार गुरु की विचार के मुताबिक है। मत कहिंदे ने विचार नू, गुरु की मत, गुरमत गुरु की विचार, गुरु का फिलसफा, गुरु की गल, गुरु के वचन। ते जिस दे हर कर्म देते गुरु की विचार की मोर लगी हुई है उसे नू गुरसिख कहिंदे ने, उसे नू गुरमुख कहिंदे ने। पर बंदे कोल अपने विचार भी ने, ते अपने विचार के मुताबिक जीणदा है। तो मत्था टेकण दा इतना ही मतलब है, ऐ गुरु आएगा मैं अपने विचार के मुताबिक नहीं जीवांगा, तेरे विचार के मुताबिक जीवांगा। ते मत्था टेक के अगर कोई अपने विचार अर्पण ना करे, ते गुरु दे विचार लवे ना, गुस्ताखी माफ, मत्था टेकना सिवाय पखंड तो होर कुछ नहीं, झूठा पखंड। और दुनिया च कभी कदाई कोई मत्था टेकदा है नहीं तो निरा ही दिखावा। हुण सिर झुका दिता है, सिर झुकाण का मतलब मत मैं झुका दिती, अपने विचार झुका दिते ने, अर्पण कर दिते। इहदे पिछे बड़ा राज है, ऐ गुरु मैं अपने विचार के मुताबिक जी के वेख लिया, कुछ नहीं मिले, कोई गल नहीं बनी, आईंदा जीवांगा तेरी विचार के मुताबिक, तू अपने विचार मैनू दे। ते गुरु कहिंदे भी है, लै जा तू मेरे विचार, गुरु की मत तू ले इयाने, भगत बिना बहुदू दे सियाने। बड़े बड़े सियाने चातर फिलसफी डुब गए, बर्बाद हो गए, लै जा गुरु की मत, भक्ति गुरु की मत तो बिना नहीं होगी, रस गुरु की मत तो बिना नहीं बनेगा। तू अपनी मत के मुताबिक बहुता जी के वेख लिया, कई जन्म जी के वेख लिया, ऐ जन्म हुण अगला वक्त तू गुरु की मत के मुताबिक जी। पर बंदे नू अपनी मत नाल मोह बड़ा, अपने विचारां नाल मोह बड़ा, अपने विचारां नू त्यागण लगे बड़ी औखियाई है,
दुनिया विच लोकी धन का भी त्याग कर देंदे, मैं देखिया अन्न का त्याग कर देंदे, कोई वस्त्रां दे दानी हो जांदे ने, अपना मन का दानी कोई नहीं बनता, अपनी मत दे दानी कोई नहीं बनते। ते सब तो वड्डा यही दान है कि गुरु के चरणों च अपनी मत रख देनी, इस तो वड्डा और कोई दान नहीं, इस तो वड्डा होर कोई परोपकार नहीं, इस तो वड्डा होर कोई काम नहीं कि गुरु के कदम च अपनी मत रख देनी, ते गुरु की मत बंदा लै जाए। पर गुरु की मत लैन लग्या मनुख डरदा है, ते अपनी मत भेद कर लग्या भी बंदा डरदा है। पता क्यों? बंदा अपनी मत के मुताबिक शराब पी सकता है, कोई रोक नहीं, कोई रोक सकता भी नहीं। मेरी अपनी मत, मेरी अपनी विचार मैं पीनी है, कोई नहीं रोक सकता। पर जे लै गया गुरु की मत नहीं पी सकेगा, गुरु की मत पीनी नहीं होगी। गुरु की मत ने अगमी रस पैदा कर देना, गुरु की मत ने कुछ होर गल बना देनी। मनुख अपनी मत के मुताबिक इस दाड़ी नू तराश सकता है, गुरु की मोर नू बर्बाद कर सकता है, कोई रोक नहीं, कोई रोक सकता भी नहीं, किसी की रोक है भी नहीं। पर जे गुरु की मत लै गया तो फिर दाड़ी पर उस तरह नहीं फेर सकेगा, कंघा ही फेरेगा, बुरश से फेर सकेगा, उस तरह नहीं फेर सकेगा। पर अपनी मत के मुताबिक फेर सकता, कोई रोक नहीं, किसी की रोक नहीं, कोई रोक सकता भी नहीं। मनुख अपनी मत के मुताबिक तंबाकू पी सकता है, सिगरट पी सकता है, कोई रोक नहीं, दुनिया में कोई ऐसा कानून नहीं जो मनुख को रोक देता है। पर जे गुरु की मत लै गया तो गुरु की मत ने कोई रस ही ऐसा दे देना है, आनंद ही ऐसा दे देना है, सिगरट हाथों छुट जानी, नहीं पिएगा, त्यागी हो जाएगा। पर जन्म जन्मांतरा की जो जिंदगी का ढंग है मनुख का, उदे नाल इतना मोह हो गया है कि अपने विचार अर्पण कर लग्या डर लगता है, कि गुरु के विचार लैन लग्या भी डर लगता है। अंदर थोड़ी जी एक भनक जरूर है कि गुरु की मत मैं लै लवा, पर इन्ना ख्याल जरूर है, यह ख्याल इसनों गुरुद्वारे ले आउंदा, यह ख्याल इसनों कीर्तन सुन के मजबूर कर देंदा, यह ख्याल इसनों कथा सुन के मजबूर कर देंदा, यह ख्याल इसनों गुरुद्वारे ले आउंदा। पर जन्म जन्मांतरां दे बड़े संस्कार अपनी मत दे मुताबिक जी रहे तो फिर बहाने घड़ लैंदा, तरह तरह के बहाने लभने हुण मनुख लभ सकदा, बहाने लभ लैंदा, अजे अपनी मत दे मुताबिक जीवना है। ऐ गुरु तेरी मत लैनी बड़ी औखी गल है, बहुत औखी गल, तेरी मत कबूल करनी बड़ी औखी गल है। ते जिहड़ा इह कहिंदा है ऐ गुरु मैं अपनी मत के मुताबिक जीवना है, तेरी मत के मुताबिक नहीं, तो इतनी गल ते स्पष्ट है कि इसने मन लिया है ऐ गुरु तेरी मत कुछ भी नहीं, मेरी मत ही है सब कुछ, अचेतन विच अचेत मन विच, ते इतनी गल कबूल कर ली है, मैं अपनी मत के मुताबिक जीवांगा, तेरी मत के मुताबिक नहीं। जो गुरु की मत के मुताबिक जीवन उन्होंने कहते हैं गुरमुख, जो अपनी मत के मुताबिक जीवन उन्होंने कहते हैं मनमुख। मनमुख से गुरमुख की इतनी व्याख्या है, कोई लंबी चौड़ी गल नहीं। अपनी मत के मुताबिक जीवना है, अपनी मत के मुताबिक खाना पीना है, अपनी मत के मुताबिक सोना जागना है, अपनी मत के मुताबिक हर कर्म करना है मनमुख। गुरु की मत के मुताबिक सब कुछ करना है गुरमुख। कदी कदाई कोई गुरमुख बनता है, कदी कदाई कोई इस मार्ग का पांधी बनता है। कि ठीक है लवज मैं फिर दौड़ा दिया, गुरुद्वारे आ जाना होर गल है, गुरु तक पहुंचना होर गल है। गुरु तक गुरमुख पहुंचता है, गुरु तक गुरसिख पहुंचता है, गुरुद्वारे तक सारे ही आ सकते हैं, कोई भी आ सकता है, हर तरह का मनुख आ सकता है, कोई रोक नहीं गुरुद्वारे आने। पर गुरु तक तो गुरमुख ही पहुंचता है, गुरु तक तो गुरसिख ही पहुंचता है, गुरु तक तो कोई भगत ही पहुंचता है, गुरु तक से कोई संजमी मनुख पहुंचता है, गुरु तक से उही पहुंचता है जिहड़ा अपनी मत छड़ देंदा है, ते गुरु की मत कबूल कर लैंदा है, गुरमुख पहुंचता है। तो खैर मुख्तसर मैं अर्ज करा, तीन तरह के जिहड़े रस ने इहदे विच समुच्चा संसार डुबे होया है। जे विच सब तो प्रधान रस सिरमौर रस समुच्चे जगत के छाया होया, हता कि पशु पंखियों तक उस रस के लीन ने, उसनों कहिंदे ने कामना का रस। चाहे कीड़े ने, मकोड़े ने, मखियां ने, मच्छर ने, छोटे कीड़े ने, वड्डे पशु ने, छोटे पशु ने, पंछी ने, बनस्पति है, मनुखी जगत है,
काम रस प्रधान है, इथों मनुख का जन्म है, इथों कीड़े मकोड़ियां का जन्म है, इथों पशु पंछियों का जन्म है। इस वास्ते गुरु अर्जन देव जी महाराज ने उदाहरण बड़ा सुंदर दिता है, पंकज फाते पंक महामद गुंफिया, अंग संग उरझाए बिसरते सुंफिया। एकाग्रता बख्शनी है ताकि जो कुछ मैं कहना चाहना कह सका। पंकज कहते ने कमल, पंकज कहते ने चिक्कड़ नूं। हुण कमाल की गल, एक ही शब्द के दो अर्थ ने। पंकज कमल का फुल, पंकज चिक्कड़, और इनू इस तरह का कोई शब्द हो ना जिसके दो अर्थ बन, हिंदी संस्कृत साहित्य में उन्हें कहते हैं दहली दीप। दो अर्थ, एक शब्द के दो अर्थ, शब्द एक है पर दो अर्थ करेंगे एक ही वक्त में, ताई अर्थ बन देन वरना नहीं। पंकज कमल, पंकज चिक्कड़, पंकज फाते पंक महामद गुंफिया, अंग संग उरझाए बिसरते सुंफिया। साहब कहने जिहड़ा चिक्कड़ है इहदे चों पंकज कमल का जन्म है, चिक्कड़ दे चों पैदा हो। जड़ां इस दियां सारियां चिक्कड़ दे च ने, अंग संग उरझाए बिसरते सुंफिया। इत्थे तक ते गल कह दित्ती कि कमल का जन्म चिक्कड़ दे चों, इहदियां जड़ां चिक्कड़ दे च ने, पर कमल पानी तो उच्चा हो जाता है और चिक्कड़ तो उच्चा हो जाता है, पर मनुख पैदा के काम तो होता है, पैदा के वासना तो होता है। जन्म तो इसका संसार विचों है, जन्म तो इसका चिक्कड़ विचों है, पर अंग संग उरझाए बिसरते सुंफिया, ये तो बिल्कुल ही चिक्कड़ ही फंस के रह गया। ये तो सुगंधी भुल गया, ये तो महक भुल गया, ये तो सुंदरता भुल गया, ये तो जमया चिक्कड़ विचों, जीवया भी चिक्कड़ विच, मर भी चिक्कड़ विच गया, खत्म चिक्कड़ विचों। चिक्कड़ तो उच्चा उठ ही नहीं सकया। तो चरपटनाथ जोगी गुरु नानक से सवाल करता है, दुनिया सागर दूतर कहिए क्यों कर पाइए पारो, चरपट बोले अवधु नानक देवो सचा विचारो। सिद्ध गोष्ठ रामकली मल्ला पहला। ए नानक जी, ए अवधूत महात्मा, सानू उत्तर दो, जवाब दो। जड़ा संसार है न तरे जाण वाला सागर है, इनू किवें पार करिए, इस सागर तो किवें लंघिए। इत्थे बड़े दुख ने, बड़ा कलेश है, बड़ी वासना है, बड़ी तृष्णा है, बड़ा कुछ है, किस तरह बचिए। सैदा ने जो जवाब दिता है बड़ा सुंदर, इसे ही सवाल के थले जवाब है। सिद्ध गोष्ठ की है, सिद्ध सवाल कर दिन गुरु नानक जवाब देते हैं। सारी बाणी सवाल जवाब की बाणी है, सिद्ध सवाल करी जा रहे हैं, गुरु नानक जवाब दे जा रहे हैं। क्योंकि सिद्ध भी मामूली मनुख नहीं सन, बड़ी साधना सी उन्हां दी, बड़ी तपस्या सी, और इन्हां सिद्धां विचों कई उच्च घराने के मनुख सन, जैसे राजा भरतरी सी, गोपी चंद सी, बड़े बड़े आलम धनाल मनुख जोगी बन गए सन। ते गल सिर्फ सिद्धियां तक ही रुक गई, सिद्धियां ते प्राप्त होईयां, अध्यात्मिक रस ना मिलिया। गुरु नानक ते सवाल पे करदे ने, दुनिया सागर दूतर कहिए क्यों कर पाइए पारो, चरपट बोले औधो नानक देहो सचा विचार। साहिब हुण सच दी विचार देंदे ने, जवाब देंदे ने। जैसे जल में कमल निरालम, मुर्गा ही ने साने, शब्द सुरत भाव सागर करिए, नानक नाम बखाने, रहे एकांत एको मन वसिया, आसा माने निराशो, अगम अगोचर देख दिखाए, नानक ताका दासो। साहिब कहिंदे ऐ चरपट नाथ, दुनिया च इंज रहना चाहिए जिवें कमल का फुल, इंज रह, जैसे जल में कमल निराल। और भरतरी नूं समझाया आसा राग दे शब्द विच गुरु नानक देव जी महाराज ने, जल ते उपजे जल ते दूर, जल में जोत रहा भरपूर, सुन भरतर नानक कहे विचार, निर्मल नाम मेरा आधार। भरतरी ने प्राणायाम करके श्वासा नूं रोक के अपनी उम्र बहुत लंबी कर ली सी, इतना वड्डी उम्र दा कि जोगी ते भरतरी गुरु नानक नूं बाला कहिंदे सन, बच्चा। सब सिद्धि मने विचारिया किवें दर्शन इहो ले गए बाला,
बाले का मतलब है बच्चा, मासूम बच्चा। हुण गुरु नानक देव जी महाराज की उम्र जब सुमेर पर्वत ते गए ने 22-23 साल की, बिल्कुल नौजवान, मसां अजे फुटियां ही सन। तो ये योगी बैठे कोई 500 साल दे, कोई 800 साल दे, कोई 1000 साल दे, लंबियां उम्रां करके बैठे, प्राणा यम करके श्वासां नूं रोक लैंदे सन, उम्र चलदे ही नहीं सी, श्वास चलदे ही नहीं सन, और लंबियां लंबियां समाधियां ला लैणियां। उन्हां विच भरतरी भी है। तो जो श्वासां दी गति नूं तोड़दे सन, फिर चलांदे सन, बेचैनियां उसे तरीके नाल मौजूद, दुख उसे तरीके नाल मौजूद, संताप उसे तरीके नाल मौजूद। और भरतरी ने इस गल नूं कबूलिया कि उम्र मेरी लंबी जरूर हो गई है, हिरदा मेरा पवित्र नहीं होया। इस गल नूं कबूलिया महापुरुष की यह पहचान आती है कि वह गल सच्ची कह दिंदा है। बस ये सिद्ध पुरुष की, महापुरुष की पहचान है, गल छुपाएगा नहीं। भरतरी के तीन ग्रंथ ने वैराग शतक, नीति शतक, श्रृंगार शतक, तीन ग्रंथ इस महापुरुष ने लिखे ने। वैराग शतक भरतरी का चोटी का ग्रंथ है। उस लिखता है कि मैं की कीता है, कितनी साधना की थी, तो गल नहीं बनी। जाच जाच के आहार, नाहे सोके स्वाद वार, लाभ होत एक वार, भूख ताप को अवार। भरतरी कहता है राजपाट छड़ के जोगी बन गया। कि गोरख ने शिक्षा ये दिती है कि घर घर विचों भिक्षा मंग के लिया। योगियों की यह शिक्षा दीक्षा मिली सी भी हंकार चूर होगा, इस माण प्रतिष्ठा खत्म होगी, कि मैं भी कुछ हाँ ये गल खत्म होगी। तो भरतरी कहता मंग के लिया घर घर विचों, अठां पैरों के सिर्फ एक पैर खाना, एक वक्त खाना। जाच जाच के आहार, ना है सोफे स्वाद वार। जो कुछ मैं मंग के लैंना कोई स्वादी नहीं होता, तो स्वाद की खातर मैं नहीं खाता, सिर्फ भुख के ताप को मिटाने की खातर थोड़ी जी बुरकियां ले लेना। भूख ताप को आवार, भूम सैन पे बनो, न सात सैन को बिनो, शरीर मात्र भूख नो, न जोग नो सुपे गवार। कहता है गोरख की दसी हुई शिक्षा के मुताबिक मैं मंजे चारपाई पर नहीं सौंदा, जमीन पर सौंदा, ना थले कुछ विछाण नो, ना उपर कुछ लैण नो, जिमें गोरख ने कहा तिवें करदा। भूम सैन पे बनो, न साक सैन को बनो। गोरख ने कहा किसी संबंधी नाल गल भी नहीं करनी, तो सारे साथ संबंधियां तो एक पास है, ना मित्र नाल गल, ना पत्नी नाल गल, ना परिवार नाल गल, सब नू छड़ दिता है गोरख के कहने के मुताबिक। धूम सहन पे बनो, ना साथ सहन को बनो, शरीर मात्र भूख नो, ना जोग नो सुपेदवार। कहता है कि इस तरह की साधना करदिया करदिया मैं बुढ़ा हो गया, ना जोग नो सुपेदवार, वाल चिट्टे हो गए, जवानी डल गई, युवा अवस्था डल गई, ये साधना करदिया करदे। अगा चल के लिखता है खीन चीर गोबरी, अनेक लीर सौ करी, करी उजार झोंपरी, अधैन ग्रंथ वार वार। गोरख ने कहा एक रंग का कपड़ा नहीं पहनना, तो मैं अनेक लीर कठिया करके उसकी गोलड़ी बनाई है तन पे पहनी, और उजाड़ विच एक झोंपड़ी बना लीए, बिल्कुल उजाड़ विच जिथे बंदे आ ही नहीं सकते, क्योंकि गोरख ने ऐसा आख्या। समा मैं किस तरह पास करदा, अध्ययन ग्रंथ वार वार, पढ़े हुए ग्रंथां नूं मुड़ मुड़ के पढ़ना, पढ़िया हुई किताबों नूं मुड़ मुड़ के पढ़ना, पढ़िया हुआ पाठ मुड़ मुड़ के करदा, बार बार करदा, पढ़े हुए ग्रंथां नूं सारा दिन बार बार वाचदा रहना। इस तरीके नाल मैं वक्त पास करदा, अपने मन नूं समझाना। खीन चीर गोदरी, अनेक लईर सौ करी, करी उजार झोंपरी, अधैन ग्रंथ वार वार। हाय हाय भोग चहे, नाहे मोत तजे अजे, मोर चित बैल के सवार, बैल को सवार। ए बैल की असवारी करने वाले शिव जी, मेरा मन रूपी बैल तो मेरे काबू च कोई नहीं, इत अजे भी वासना विच है, क्योंकि अजे भी कामना दे चाहे। मैं तो बुढ़ा हो गया, लेकिन बुढ़ा होकर भी कामना दे चाहे, गल तो बनी नहीं।
जन्म चिक्कड़ विच होया, जीविया भी मैं चिक्कड़ विच, ते हुण डर लगदा कि जे मौत भी चिक्कड़ विच ना हो जाए, कि मरना भी चिक्कड़ विच ना हो जाए। जन्म होया सी काम विच, जीविया मैं काम विच, कि तेरे कामना विच मौत ही ना हो जाए, अंत ना हो जाए। भरतरी रो के कह रहे हैं। तो मैं अर्ज करा, जन्म के चिक्कड़ विचों ही है सारिया का, जगत के पशु पंखियों का, कीड़े मकौड़िया का, मनुख का। पर जे मनुख चिक्कड़ विच रह जाए तो पशु पंखी तो मनुख विच कोई अंतर नहीं है। इस वास्ते भारत के तमाम मंदिर उपर कमल का फुल बनाई बैठे हैं, गुंबद। कभी दरबार साहब नूं गौर नाल वेखना, उपर कमल के फुल ने। अकाल तख्त के गुंबद वेखना, उह बकायदा कमल के फुल ने। हिंदुस्तान के बाकी सनातनी मंदिरों के गुंबद तुसीं वेखना, कमल के फुल ने, प्रतीक ने, इशारा ने। यह बंदे जमया तो तू चिक्कड़ विच आए, जन्म तो तेरे चिक्कड़ विच होए, पर किधरे हुण अंत भी चिक्कड़ विच ना हो जाए। अंत दिल्ली विच मैनूं ऐसा एक देखण नूं मिलिया, एक 80 साल का बिरध मनुख, बड़ा दनाड सी, बड़ी गल सी राजनीतिक दुनिया विच भी उसकी। तो उहदा जन्मदिन मनाया जा रहा सी, जन्मदिन। तो मैनूं भी सद्दा दिता गया, बिग्यानी जी तुसीं भी जरूर आना, नाले मुबारक देनी, नाले 10 मिनट कुछ कहना, इकट्ठ होना है, बड़ा मुबारक देनी। मैं पहुंचया, बड़े बड़े प्रतिष्ठित बंदे आ रहे सन, जन्मदिन मुबारक दे रहे सन, बे जन्मदिन मुबारक, सालगिरह मनाई जाए। 80 साल का बुढ़ा बैठा सी कुर्सी ते, लोकी फुल पै भेट करन, तरह तरह के नजराने पै भेट करन, बे जन्मदिन मुबारक, सालगिरह मुबारक। आखिर मैनू उहदे लड़कियां ने कहा, बिग्यानी जी हुण तुसीं थोड़ा जिहा बोलो। मैं कहा मैनू ना ही बुला के चंगा, क्योंकि मैं बोलिया तो दोस्ती टुट जानी है, तो मेरी कई दफा दोस्ती रही नहीं होगी जगह पर। मजबूर किया उन्होंने, मैं खड़ा किया। मैं कहा गल है, जब ये जमया से 80 साल हो गए लंघ गए, तो मौत 100 दिन आया नेड़े, उते नेड़े, तो हुण मौत याद करनी चाहिए कि जन्म याद करना चाहिए? अजे भी जन्मदिन याद, अजे भी माजी याद, अजे भी सुरत पिछे करदा है। दरअसल औखे ना होना, 10 बच्चे किधरे बैठे होवन ना, 10 बच्चे वह भविष्य की चिंता करनगे, वह अगे भी सोचणगे, पिछे भी नहीं सोचते। क्यों? अगे अजे बहुत कुछ है, बहुत कुछ है। जवान भी किसी हद तक थोड़ा बहुत भविष्य की चिंता च रहा है, अगे भी सोचता है। बुढ़े जिथे 10 बैठे होन, अगे भी नहीं सोचणगे, क्योंकि अगे सोचण ते सिवाय मौत तो हो रहा है, थोड़ी जी सुरत अगे करन, मौत है। इस वास्ते वह पिछे ही वेखते। 10 बुढ़े बैठे हुए जवानी दीआं गल्लां करनगे, बचपन दीआं गल्लां करनगे, असीं इंज होंदे सी, असीं इंज होंदे सी। पुरखा अज तो की है, अज की गल कर। एक मासूम बच्चा जन्मदिन मनावे, गल समझ विच आउंदी है। चलो एक 10-20 साल का जवान भी जन्मदिन मना लवे, गल समझ विच आउंदी, कोई नहीं अजे बहुत अगां कुछ पे है। पर एक 80 साल का बुढ़ा भी जन्मदिन मनावे, कितनी गल ते स्पष्ट है, कामना विच फसिया होया, इहनूं अजे भी जन्म चेते है, मौत नहीं चेते। ते गुरु नानक दा ते फैसला, तू साडे कोल तां मौत नूं पहले चेते कर, पहला मरण कबूल, जीवन की छड आस, होए सबन की रेणका, तो आओ हमारे पास। जिस दिन मनुख नूं अपना अंत दिस पैंदा, उसे दिन बेअंत दिसदा है। ते अपना अंत ही नहीं दिसदा, बेअंत की खाक दिस है, सुरत अगे नहीं जाती, सवाल ही नहीं पैदा। ऐसे मनुखां दा जन्म ते चिक्कड़ विच होया, जीवे भी चिक्कड़ विच, मर भी चिक्कड़ च गए, क्योंकि अजे भी जन्म याद आ रहा है, मौत नहीं याद आ रही। तो जे मौत ही नहीं याद आ रही तो रब कित्थे, अपना अंत नहीं दिखाई देता, बेअंत कित्थे। तो खैर मुख्तसर करिए, जन्म मनुख का चिक्कड़ विच आया, और पशु पंखियों का भी, बनस्पति का भी, सब कुछ चिक्कड़ विच जमदे ने। सारियां दा मूल केंद्र वासना है, काम है। तो शरीर का जो पदार्थ नाल मेल है, शरीर का जो शरीर नाल मिलन है, इथों जो रस बनता है, इस रस नूं कहिंदे ने काम रस। मन का जो मन नाल मेल है, इस मेल तो जिहड़ा रस बनता है, इहनूं कहिंदे ने प्रेम रस। मन का मन नाल मेल का मतलब है विचार विचार नाल मिल गया, ख्याल ख्याल नाल मिल गया। जिथे दो ख्याल एक हो जाए,
जिथे दो विचार एक हो जान, जिथे दो मन एक हो जान, उथे प्रेम पैदा होगा। तो प्रेम एक रस है, प्रेम एक तृप्ति है, प्रेम एक आनंद है। गुरु अर्जन देव जी महाराज का कहना है, जिन्हें चाखिया प्रेम रस से तृप्त रहे आघा है। प्रेम की बड़ी लंबी चौड़ी व्याख्या है, लेकिन प्रेम शब्द किसी हद तक बदनाम हो चुके है, गल समझ च नहीं आई। लोगों ने वासना भी प्रेम आख्या हो, लोगों ने चिकन भी प्रेम आख्या हो। प्रेम कहने जिथे दो ख्याल एक हो जा, जिथे दो विचार एक हो जा, गुरु के विचार के सिख के विचार एक हो जाने, प्रेम का संबंध बनेगा। पर सिख इत्थे आया है विचारां नाल ते सहमत नहीं, ते अगो मत्था टेक के कहिंदा, हे गुरु भई मैं बीमार हाँ, थोड़ा जिहा तू तंदुरुस्त कर दे, बच्चे का कम धंधा नहीं चल रहा तू वो भी चला दे, एक मुंडा इम्तिहान दे रहा उन्हों तू पास भी कर, घरवाली मेरी किधरे सफर च गई है बाघ घाट तू सहाई हो। मैं लंबी चौड़ी लिस्ट गुरु के अगों रख दी, भैया सारा कम हूं गुरु तू कर। यह वासना का जगत है, संसार का जगत है, संसार का संबंध इसने गुरु नाल जोड़े है, विचार का संबंध नहीं है, यह ख्याल का संबंध नहीं है, यह प्रेम रस नहीं, यह वासना है, यह संसार की गल। तो हर एक सर मैं अर्ज करा, जिथे दो विचार एक हो जाए, इसनों गुरु अमरदास जी महाराज ने खोल के कह दिता है। यह गल वक्री कि असी सारिया पंक्तियां संसार के काम वास्ते भी वरत लेंदे हां, जिवें लावां ने ना चार, इहदा आनंद कारज नाल कोई संबंध नहीं। इतनी मैं अर्ज करदे हां, इत परमात्मा के मिलन की गल, हर पहलनी लाओ प्रवृत्ति करम दृढ़ाया बलराम जीओ। पहुंचना है परमात्मा तक तो पहले भी कर्म कांड करना, गुरुद्वारे आना एक कर्म है, कथा कीर्तन सुनना एक कर्म है, नितनेम करना एक कर्म है, पर मेरे कर्म दे च नहीं रह जाना, अगों बैराग की दुनिया च पहुंचना है, सहज की दुनिया च पहुंचना है। ये स्टेजा ने चार दसियां ने जो परमात्मा तक पहुंचनिया। पर चूंकि मनुख की जिंदगी कुछ समाजिक भी है, तो असी समाजिक रैवरी भी अपने गुरु तो लैनी है, लिहाजा गुरबाणी को असी समाजिक कामों में वरतते हैं और वरत सकते हैं, ऐसा गुरु पंथ का फैसला है। लेकिन है सारी गुरबाणी अध्यात्मक ज्ञान, अध्यात्मक फिलसफा, रब नाल जोड़न का एक वसीला। तो गुरु अमरदास जी महाराज कहते हैं कि एक जोत दो मूर्ति धन फिर कहिए सोए, जिथे दो मन एक हो जाए, जिथे दो विचार एक हो जाए, जिथे दो ख्याल एक हो जाए, पति पत्नी हो ही ने, सिख ते गुरु हो ही ने, भगत ते भगवान हो ही ने, जिथे दो विचार एक हो जाए। क्योंकि जिथे दो विचार एक हो जाए कहते हैं उत्थे प्यार का जन्म होता, उत्थे एतबार का जन्म होता है, भरोसा। जिथे प्यार ना हो उत्थे एतबार नहीं, शंका बनी रहेगी, शक बनिया रहेगा। जिथे दो विचार एक हो जाए उत्थे प्यार जन्म लेंदा है, ते जिथे प्यार पैदा हो जाए एतबार भी उत्थे पैदा होंदा है। जिथे एतबार हो कहते हैं सदाचार का उत्थे जन्म आता है, ते जिथे सदाचार हो करतार का वासा भी उत्थे ही, परमात्मा का वासा भी उत्ते हैं। गल गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज ने खोल के कर दी। तो दूजा रस है ये प्रेम रस, मन का मन नाल मेल हो गए तो प्रेम पैदा होता है, चाहे मन कोई मेले गुरु नाल, चाहे मन कोई मेले संसार नाल। मैं एक दिन भाई साहब भाई गुरदास जी दी वारां पढ़ रहा से, ते वारां पढ़द्या पढ़द्या दो तीन पौड़ियां आई, उन्हां पौड़ियां नूं मैं बार बार पढ़िया, भावें गल बड़ी पुरानी अज चेते आ गई मैनूं, बार बार इस वास्ते पढ़िया कि भाई गुरदास जी नूं गुरु घर दा वेद व्यास आख्या जांदा है और महान दार्शनिक संत कहा जांदा है। और गुरु अर्जन देव जी महाराज आप भी माण करदे सन भी तूं बहुत सियाणा है, बहुत सियाणा है, बड़ी बारीक अकल है तेरी। गुरु हरगोबिंद साहब जी महाराज ने बहुत सारे वड्डे वड्डे काम भी भाई गुरदास जी ने सौंपे हुए सन, वो ही करते सन। तो गुरु हरगोबिंद साहब जी महाराज की बहुत वड्डा मान भाई साहब भाई गुरदास जी से करते सन। सिख जगत आप गुरु घर का वेद व्यास कहता है। तो पौड़ी जब मैं पढ़ी पहलियां पंक्तियां ये सन भाई साहब जी दियां, लैला मजनू आशकी चौचक्की जाती, सस्सी पुन्नू दोस्ती ओ जात को जाती, महीवाल नू सोहनी नैतर दी राते। मैं कि चलो को आम कवि एक गल लिखे, आम शायर, आम कवि, आम साहित्यकार एक गल समझ दे चाहती है
भाई गुरदास जी ने लैला मजनू के किस्से लिखण की की लोड़ पै गई, सोनी महिवाल की गल लिखण की लोड़ पै गई, फिर एक थां ते नहीं कई थां ते लिख छड़े, लैला दी दरगाह दा कुत्ता मजनू देख लुबाना, दूसरी पौड़ी च कहिंदे। और इसनों सूफी संतां ने भी लिखिया, एक कुत्ता लैला दे घरों किधरे होके आया, बीमार सी, जख्मी भी सी। मजनू ने वेख लिया भी लैला दे घरों होके आ रहा है कि कुत्ते नूं गलवकड़ी पा ली उसने, उहदे पैर ही पैंदा, उहनूं सजदा करदा। एक सूफी संत ने उहदे ते कथा भी लिखी, पै सग बोसीदा मजनू हल्के गोयद ईचे सूद, जो कुत्ते नूं मत्था टेक रहा सी, कुत्ते दी पैरी पै रहा सी, कुत्ते नूं गलवकड़ी लै रहा सी, लोकी इकट्ठे हो गए, हल्के गोयद ईचे सूद, दुनिया कहन लगी मजनू ये की कर रहे हैं, कुत्ता जख्मी, कुत्ता बीमार, तू ये पैरी पै रही, तू इहनूं गल विच लिया होया। पै सग बोसीदा मजनू हल्के गोयद ईचे सूद, मजनू बोल पिया, ई सगे गर कूए लैला गाहे गाहे रफ्ता बोल। ये वो कुत्ता है जिहड़ा कदी कदी लैला दे घरों होके आ जाता, इस वास्ते मैनू प्यारा लगता, मैनू चंगा लगता, इहदे चों मैनू लैला की झलक मिलती है, मैं इहदी पैरी पै रहा, मैं इहदी कदम बोसी कर रहा। इतना लीन ए मनुख, इतनी आपस की लीनता। भाई गुरदास जी एक परम फिलोसफर, महान संत, गुरु घर के वेद व्यास नूं भी इन्हां पंज सत मनुखां की कथा लिखनी पई, लैला मजनू आशकी चौचकी राधे, मही वाल नूं सोहणी नैतर दी राधे, सस्सी पुन्नू दोस्ती ओ जात कुजाती। दरअसल की ओ मनुख होए ने जिथे दो मन एक हो गए, खो गए, दो स्वरूप खो गए, दो विचार खो गए, एक हो गए, एक मिक हो गए। जिथे दो विचारां का मेल हो जाए उथे प्यार पैदा हो जाए। कम से कम वासना की दुनिया तो उच्चे होए, कामना की दुनिया तो उच्चे होए। अगर ये शरीर के तल ते रहिंदे, खिमा करने पशु पंखी भी रहिंदे, पण किसने लैला की गल लिखनी सी, ते किसने महिवाल की गल लिखनी सी, किसने मजनू की गल लिखनी सी। ये वह पुरुष सन जो शरीर के तल तो उच्चे उठे ने, पदार्थ के तल तो उच्चे उठे ने, मन के तल ते पहुंचे ने, विचार का विचार नाल मेल हो गया, सांझ बन गई है, मन की मन नाल, दिल की दिल नाल सांझ बन गई है। तो जिथे दिल की दिल नाल सांझ बने उथे प्यार पैदा होगा। हुण विरले ही मनुख ने जिन्हों का गुरु नाल प्यार होवे, गुरु नाल कम है, ते जब गुरु नाल कम है, कामना का संबंध है, गुरु नाल प्यार है, प्यार का संबंध है। जिवें कोई कम है ते कम वास्ते गुरुद्वारे आया, खंड पाठ रखाया, कोई कम है वो सिरे चढ़े, कोई मंग है, कोई मनोकामना है, ता ही गुरुद्वारे आया, ता ही इसने अरदास कराई है, ता ही इसने अखंड पाठ रखाया, ता ही इसने लंगर कराया, कोई मनोकामना है। तो हुण कामना सारियां ते पूरियां होंदियां ने, जे पूरी हो गई तो धनवाद करेगा, जे ना पूरी हुई तो उंज शरदा टुटेगी। और मैं इतनी अर्ज करा, सारी कामनावां नहीं पूरियां होंदियां, इस चक्कर च कदे ना पैणा, इसनूं किसे वक्त मैं फिर खोलां। कि सिर्फ मनोकामना का संबंध जोड़न वाला जिहड़ा गुरु नाल मनुख है, वह नीवे पद्धर का, कोई बहुत उच्चे पद्धर का नहीं। उच्चे पद्धर का तो वही मनुख है जिहड़ा यही आखे, ऐ गुरु तेरी कामना पूरी होवे मेरी कुछ भी नहीं, मैं तेरे विच लीन, मैं अपने विचार तेरे विच लीन कर दिंदा, जैसे तेरी मर्जी, जैसे तू चाहे। तो जिथे मन का मन नाल मेल है, दिल का दिल नाल मेल है, विचार का विचार नाल मेल है, उत्थे प्यार का जन्म होता, उत्थे प्रेम का जन्म होता। तो प्रेम एक तृप्ति है, प्रेम एक निर्मल अवस्था है, प्रेम एक आनंद है, प्रेम एक रस है। और साहिब कहन जिन्नी चाखिया प्रेम रस से तृप्त रहे आगा है। पर मैं इतनी अर्ज कर दिया, प्रेम मध्य दे विच है, शिखर ते नहीं है, बुलंदी ते नहीं है। ये ठीक है उच्चा उठे है, इस वास्ते संभावना छुपी हुई है कि परमात्मा तक पहुंच सकता है। इस वास्ते गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज ने भी कहना पड़ा कि साच कहो सुन ले हो सदे, जिन प्रेम की हो तिन ही प्रभु पार। प्रेम अवस्था जिहड़ी है जिथे विचारां दी बिल्कुल सांझ हो जाए। साहिबां उत्थे इह नहीं कहा जिन दान की हो तिन ही प्रभु पायो, या जिन ज्ञान की हो तिन ही प्रभु पायो। ज्ञानी रह जांदे ने, दानी रह जांदे ने,
प्रेमी पहुंच जाता, प्रेमी अगे लग जाता। हिरदा शुद्ध दान नाल नहीं होंदा। मैं देखदा दो दानी लड़ पैंदे ने, दो ज्ञानी लड़ पैंदे ने, दो सेवक लड़ पैंदे ने, दो होर तरह तरह के परोपकारी बंदे भी लड़ पैंदे ने। तुसीं कतई नहीं सुने आले दे दो प्रेमी लड़े, नहीं लड़दे। ओह ते कुरबान आउंदे ने, एक दूजे तो कुरबान आउंदे ने, एक दूजे तो निछावर आउंदे ने। अकबर ने एक दफा बीरबल तो पुछ लिया से, बीरबल हिंदुस्तान दियां किताबां विच, हिंदुस्तान दियां कवितावां विच, हिंदुस्तान दे धर्म ग्रंथां विच प्रेम दा बड़ा जिक्र है। गल की है, केड़ी बला है, किस बीमारी दा नाम? बीरबल कहिंदा है, शहनशाह लफ्जां नाल मैं नहीं समझा सकता, कह नहीं सकता। प्रेम एक अवस्था, एक हालत है। प्रेम सिखिया नहीं जा सकता, सिखाया नहीं जा सकता। बाकी सब कुछ सिखिया जा सकता है, ज्ञान सिखिया जा सकता है। हालत है जिन्हों रोज याद करते रहिए, याद ही प्रेम बन जाती। बस इन जिमें रोटी खाई है तो खाधी हुई रोटी खून बन जाती है। एक स्टेज पर पहुंच गए, पहले वो गले गए, फिर रस बनेगा, सहजे सहजे खून बनेगा। जिदी याद में बंदा दिन रात रवे फिर वह प्रेम बन जाता। सहजे सहजे जिसनों याद करिए, तो किनों बंदा याद करेगा जिद लीन हो गए, जिदे ख्यालों की सांझ हो जाए, जिदे दिल मिल जाए, जिदे विचार एक हो जाए, उन्होंने बंदा याद कर लग पैंदा। तो याद करदिया करदिया याद ही प्रेम बन जाती है, सिमरन ही प्रेम बन जाता है। सिमरन का मतलब है याद। तो याद जितने चिर तक प्रेम नहीं बनी तो समझ लेना चाहिए कुछ ना कुछ खामी है। हुण बंदा रोटी खावे तो खून ना बने। मैं इस तरह के कई बोल कई मावां तो सुने ने, भाई बच्चा खांदा तो बहुत कुछ है, लगता नहीं, बहुत खून नहीं बनता। और टाटा नगर हिंदुस्तान का एक बड़ा प्रसिद्ध शहर है, उसे मैं वेख्या महीने दे महीने एक बच्चे नूं ओपरा खून चढ़ाया जाता से, और डॉक्टर ने कह दिता से जिस महीने खून ना चढ़ाया मर जाएगा। वो दुध भी पींदा सी बच्चा, 5-6 साल की उम्र का, फ्रूट भी खाता, रोटी भी खाता, सब खून नहीं बनता से। उन्हें ओपरा खून चढ़ाया जाता से, ममता के मारे हुए मां बाप महीने के महीने उसनों खून चढ़ाते सर। वो खाता सब कुछ है, खून नहीं बनता सर। इस तरह का यह पहले ही मैं अपनी जिंदगी एक बच्चा एक मनुख वेख्या। पर इस तरह के मनुख हजारा वेखे, भजन बहुत कर दिन प्रेम को, सिमरन किया बहुत प्रेम बनिया ही कोई। हुण भोजन बंदा खा दे तो खून ना बने, भोजन व्यर्थ चला गया। पुरखा तो कथा कीर्तन सुनिया, तो वाहगुरु वाहगुरु भी किया, तो बाणी भी पढ़े, अंदर प्रेम नहीं बनया तो जिम्मे भोजन व्यर्थ चला गए, सब कुछ व्यर्थ ही गया, और प्रेम ही नहीं बनना। भोजन का खून बनना बड़ा लाजमी है, सिमरन का प्रेम बनना बड़ा लाजमी है, याद का प्रेम बनना बड़ा लाजमी है। हजारा मनुखों के चो किसी एक का सिमरन प्रेम बनता है, बाकी हजारा मनुखों में किसी एक अद मनुख का यह रोग होता है कि वह भोजन छके तो खून ना बने। वो कोई हजारा च एक अद होगा। मैं अपनी जिंदगी च एको ऐसा रोगी वेख्या, खाता सी खून नहीं बनता सी। लेकिन इस तरह के रोगी करीबन करीबन गुरुद्वार च मैं बहुते देखे ने, करते सब कुछ ने, प्रेम कुछ है ही नहीं। कीर्तन भी सुन लेंदन, कथा भी सुन लेंदन, बाणी भी पढ़ लेंदन, दान भी कर लेंदन, पुन भी कर लेंदन, जिंदगी च प्रेम नहीं है, याद नहीं, याद प्रेम नहीं बनी, भजन प्रेम तक नहीं पहुंचया। कारण कि ख्यालों की सांझ नहीं हो सकी, विचारां की सांझ नहीं हो सकी। तो जिहदे नाल विचारां की सांझ ना आवे उन्हों बंदा दिलों नहीं याद करता, उपरों उपरों सिर्फ उपरों कम ना पै जाए, इस वास्ते याद। तो गुरु के नाल किधरे कम ना पै जाए, चलो लोड़ होगी, विपता समय सहाई होगा, लोग परलोक विच मदद करेगा, विचारां दी सांझ कोई नहीं, ख्यालां दी सांझ कोई नहीं, मन दी सांझ कोई नहीं। इस वास्ते प्रेम तक अवस्था बनती नहीं। ते साहिब गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज का फैसला, जिन्हें ही चाखिया प्रेम रस से तृप्त रहे आगाए। प्रेम एक अवस्था है। बीरबल कहण लगा अकबर नूं, जहां पना प्रेम ते एक अवस्था है, मैं बयान नहीं कर सकता, समझा नहीं सकता। हां किसी दिन कोई प्रत्यक्ष स्वरूप मैनू दिखाई देता तो मैं दसांगा भाई इहनूं प्रेम कहिंदे ने। बाकी अखरां विच मैं नहीं बयान कर सकता, कतई नहीं बयान किया जा सकता, यह हो ही नहीं सकता।
प्रेम दिखाने वाली चीज नहीं ना देखी जा सकती। हुण किसी दे बंदे दे मत्थे विच पीड़ा होवे, सिर दर्द ही होवे, ਤੇ ਉਹ ਆਖੇ ਬੜੀ ਪੀੜਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਪੀੜਾ ਹੈ, ਤੇ ਅਗਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੰਨਦਾ ਨਹੀਂ, ਦਿਖਾ ਪੀੜਾ ਕਿੱਥੇ ਹੈ, ਚਿੱਟੀ ਹੈ, ਕਾਲੀ ਹੈ, ਲਾਲ ਰੰਗ ਦੀ ਹੈ, ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਵਿਚਾਰਾ ਕੀ ਦਿਖਾਵੇ, ਮਹਿਸੂਸ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਦਿਖਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਪ੍ਰੇਮ ਇੱਕ ਅਵਸਥਾ ਹੈ, ਉਹ ਸਵੈਮ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਦਿਖਾਈ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀ, ਸਮਝਾਈ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀ। ਬੀਰਬਲ ਨੇ ਸਾਫ਼ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਲਾਮਤ ਨਾ ਸਮਝਾਈ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਵਿਆਖਿਆ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਤੇ ਇੱਕ ਹਾਲਤ ਹੈ, ਮਨ ਦੀ ਹਾਲਤ ਹੈ। ਪਰ ਹਾਂ, ਕਿਸੇ ਦਿਨ ਕੋਈ ਪ੍ਰਤੱਖ ਸਰੂਪ ਦਿਖਾਈ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ। ਸ਼ਿਕਾਰ ਖੇਡਣ ਨੂੰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਨਿਕਲੇ, ਸਵੇਰੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਕੋਈ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਤੇ ਬੀਰਬਲ ਤੇ ਅਕਬਰ ਦੋਵੇਂ ਮਾਯੂਸ ਵਾਪਸ ਲੌਟ ਰਹੇ ਨੇ। ਅਕਬਰ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਦੋ ਹਿਰਨਾਂ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਈ, ਦੋ ਹਿਰਨ ਸਨ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੇਟੇ ਹੋਏ। ਅਕਬਰ ਕਹਿੰਦਾ, ਬੀਰਬਲ ਹੁਣ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਉਹ ਦੋ ਹਿਰਨ ਨੇ, ਬਚ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੁਣ। ਪਰ ਅਕਬਰ ਕਹਿੰਦਾ, ਇਹ ਲੇਟੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਸੁੱਤਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮਾਰਨਾ, ਇਹ ਖੜੇ ਹੋਣ ਫਿਰ ਮੈਂ ਮਾਰਨਾ। ਹੋਰ ਨੇੜੇ ਗਏ, ਹੋਰ ਨੇੜੇ ਗਏ, ਹਿਰਨ ਉੱਠਦੇ। ਅਕਬਰ ਕਹਿੰਦਾ, ਬੀਰਬਲ ਇੰਜ ਜਾਪਦਾ ਜਿਵੇਂ ਕਿਧਰੇ ਮੁਰਦਾ ਨੇ ਮਰੇ ਹੋਏ, ਬਹੁਤ ਜਦ ਨੇੜੇ ਗਏ। ਘੋੜੇ ਤੋਂ ਅਕਬਰ ਉਤਰਿਆ, ਕੀ ਦੇਖਦਾ, ਵਾਕਈ ਦੋਵੇਂ ਮਰੇ ਹੋਏ। ਇਹ ਗਾਥਾ ਲਿਖੀ ਇੱਕ ਕਵੀ ਨਰੋਤਮ ਨੇ, ਦੋਵੇਂ ਮਰੇ ਹੋਏ, ਇੱਕ ਇੱਧਰ ਮਰਿਆ ਇੱਕ ਇੱਧਰ ਮਰਿਆ, ਮਰੂਥਲ ਸੀ। ਦੋਹਾਂ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਇੱਕ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਭਾਂਡਾ ਪਿਆ ਸੀ ਟੁੱਟਾ ਹੋਇਆ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪਾਣੀ ਸੀ। ਅਕਬਰ ਹੁਣ ਉੱਥੇ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ ਬੀਰਬਲ ਤੇ, ਸਿਪਾ ਨਾ ਦੇਖਾ ਹਮਨੇ ਕਹੀਂ ਨਾ ਲਾਗੋ ਬਾਣ, ਬੀਰਬਲ ਸ਼ੰਕਾ ਭਾਈ ਕਿਉਂ ਇਨ ਤਿਆਗੇ ਪ੍ਰਾਣ। ਵੀ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਕੋਈ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਤੇ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਸਮ ਨੂੰ ਕੋਈ ਜ਼ਖਮ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਤੀਰ ਮਾਰਿਆ ਹੋਵੇ, ਬੰਦੂਕ ਮਾਰੀ ਹੋਵੇ, ਦਿਖਾਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਜ਼ਖਮੀ ਨਹੀਂ। ਫਿਰ ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਕਿਉਂ ਮਰ ਗਏ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਰਨ ਦਾ ਕਾਰਨ ਕੀ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਮਰ ਗਏ? ਬੜਾ ਸਿਆਣਾ ਬੰਦਾ ਸੀ ਬੀਰਬਲ, ਉਹ ਦੋਵਾਂ ਹਿਰਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖਦਾ, ਵਿਚਕਾਰ ਟੁੱਟਾ ਹੋਇਆ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਭਾਂਡਾ, ਉਹਦੇ ਚ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪਾਣੀ। ਕਹਿੰਦਾ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਲਾਮਤ ਜਲ ਥੋੜਾ ਤ੍ਰਿਖਾ ਘਨੀ, ਪ੍ਰੀਤ ਮਹਾ ਬਲਵਾਨ ਤੂੰ ਪੀ ਇਮ ਕਹੇ ਇਸ ਬਿਦ ਤਿਆਗੇ ਪ੍ਰਾਣ। ਦੋਹਾਂ ਦਾ ਸਨੇਹ ਬੜਾ ਸੀ, ਦੋਹਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਬੜਾ ਸੀ, ਤੇ ਦੋਹਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਸ ਵੀ ਬੜੀ ਲੱਗੀ। ਪਾਣੀ ਦੀ ਤਲਾਸ਼ ਚ ਦੋਵੇਂ ਭਟਕਦੇ ਪਏ ਸਨ। ਆਖਰੀ ਟੁੱਟਾ ਹੋਇਆ ਭਾਂਡਾ ਮਿਲ ਪਿਆ ਕਿਧਰੇ ਜੰਗਲ ਚ, ਇਹਦੇ ਚ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪਾਣੀ ਸੀ। ਇੱਕ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਤੂੰ ਪੀ ਲੈ, ਦੂਜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਤੂੰ ਪੀ ਲੈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੂੰ ਤੂੰ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ। ਪੀਤਾ ਇੱਕ ਨੇ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਦੀ ਖਾਤਰ ਉਹ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਦੂਜੇ ਦੀ ਖਾਤਰ ਉਹ, ਦੋਵੇਂ ਤੜਪ ਤੜਪ ਕੇ ਮਰ ਗਏ ਨੇ ਪਿਆਸੇ। ਇੰਜ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਨਿਛਾਵਰ ਹੋ ਗਏ। ਪ੍ਰੇਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਨੁੱਖ ਕੁਰਬਾਨ ਹੁੰਦਾ, ਨਿਛਾਵਰ ਹੁੰਦਾ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿਦਕੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਪ੍ਰੇਮ ਸੀ, ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਗਏ, ਨਿਛਾਵਰ ਹੋ ਗਏ, ਸਦਕੇ ਹੋ ਗਏ। ਸਵਾਰਥੀ ਬੰਦਾ ਤੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਮੰਗਦਾ, ਆਪ ਕੁਰਬਾਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਤੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਮੰਗਦਾ, ਉਹ ਸਵੈਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਤੋ ਖੈਰ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ, ਜਿੱਥੇ ਖਿਆਲਾਂ ਦੀ ਸਾਂਝ ਹੋ ਜਾਏ, ਮਨ ਦਾ ਮਨ ਨਾਲ ਮੇਲ ਹੋ ਜਾਏ, ਵਿਚਾਰ ਦਾ ਵਿਚਾਰ ਨਾਲ ਮੇਲ ਹੋ ਜਾਏ, ਉੱਥੇ ਪਿਆਰ ਦਾ ਜਨਮ ਹੁੰਦਾ। ਪਿਆਰ ਇੱਕ ਰਸ ਹੈ, ਐਸਾ ਰਸ ਜਿਹਨੂੰ ਵਰਣਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਅੰਦਰੋਂ ਬੰਦਾ ਤ੍ਰਿਪਤ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਜਿੰਨੀ ਚਾਹਿਆ ਪ੍ਰੇਮ ਰਸ ਸੇ ਤ੍ਰਿਪਤ ਰਹੇ ਆਦਾ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਡਰ ਬਣਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੱਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਨਾ, ਵਿਚਕਾਰ ਖੜ, ਥੱਲੇ ਗਿਰਨ ਦਾ ਵੀ ਡਰ ਹੈ ਔਰ ਉੱਪਰ ਉੱਠਣ ਦੀ ਵੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਹੈ। ਇਹ ਉੱਪਰ ਉੱਠਿਆ ਤੇ ਭਗਤੀ ਰਸ ਬਣ ਜਾਏਗਾ, ਆਤਮਾ ਦਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਮੇਲ ਹੋਏਗਾ, ਪਰ ਜੇ ਥੱਲੇ ਗਿਰਿਆ ਫਿਰ ਕਾਮਨਾ ਦਾ ਰਸ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਪ੍ਰੇਮੀ ਦੀ ਤਲ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਪ੍ਰੇਮ ਦੇ ਤਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਡਰ ਬਣਿਆ ਰਹਿੰਦਾ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹ ਥੱਲੇ ਗਿਰ ਜਾਏ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਉੱਪਰ ਉੱਠੇ। ਪਰ ਜਿਸ ਦੀ ਆਤਮਾ ਦਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਮੇਲ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਭਗਤੀ ਰਸ ਬਣ ਗਿਆ, ਉਹ ਐਸੀ ਸਿਖਰਤਾ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਜੋ ਵਿਛੋੜਾ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਡਿੱਗ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਮਿਲਿਆ ਹੋਏ ਨਾ ਵਿਛੜੇ ਜੇ ਮਿਲਿਆ, ਉੱਥੇ ਸਿਰਫ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦੀ ਸਾਂਝ ਹੋਈ ਹੈ, ਪਰ ਹੁਣ ਆਤਮਾ ਦੀ ਸਾਂਝ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਹੁਣ ਰੂਹ ਦੀ ਸਾਂਝ ਹੋ ਗਈ, ਹੁਣ ਦਿਲ ਅੰਦਰੋਂ ਇਤਨੇ ਇੱਕ ਮਿਕ ਹੋ ਗਏ ਨੇ
हुण रंचक मात्र भी थां नहीं रही। गुरु अर्जन देव जी महाराज कहिंदे ने प्रीत प्रेम तन खचरा बीच न राई होते चरण कमल मन भेदियो भूजन सुरत संजोग। आत्मा परमात्मा विच ते परमात्मा साडी आत्मा विच इस तरह लीन हो गए ने विचकार राई जिन्नी विथ भी कोई एक निक हो गए बिल्कुल लीन हो गए। तो तीन तरह के रसा का गुरबाणी विच भारत के अन्य धर्म ग्रंथां दे जिक्र है काम रस प्रेम रस भगती रस। कहिंदे जो सिर्फ काम रस विच जी रहा है यह पशुआं का जगत है, जो प्रेम रस विच आ गया है यह देवत्यां का जगत है यह देवता हो गया, कि जो भगती रस तक पहुंच गया तो परमात्मा का रूप हो गया। नाम है नारायण नहीं भेद राम कबीरे भेद ना धाई अब तो जाए जड़े सिंहासन मिले हैं सारंग पानी राम कबीरा एक भय है कोई न सके पछाने। हुण कबीर ते राम एक हो गए हुण सिख गुरु गुरु सिख है नानक भेद ना धाई हुण सिख गुरु का रूप हो गया हुण रंचक मात्र भेद रहा नहीं। बड़ी गहरी लीनता हो गई और इत्थे जिहड़ा रस बनया है वह भगती रस है इहदी कोई व्याख्या नहीं की जा सकती। कहिंदे कदी कदाई कोई करोड़ां विच थोड़े जिहा मनुख भगती रस माणदे ने कदी कदाई कोई लखां विच थोड़े जिहा मनुख प्रेम रस तक पहुंचदे ने बाकी सारा जगत काम रस विच रहिंदा। पशु ने पंखी ने कीड़े ने मकौड़े ने मनुख ने और इसे विच ही अंत हो जाए तो कहिंदे ने यह मनुख पशु बने तो उच्चा नहीं हो सकिया इहदी जिंदगी उच्ची नहीं हो सकी इन्हें जीवन का लाहा नहीं खटिया इन्हें बुलंदियों नूं नहीं छोया। तो साहिब ग्रंथ साहब जी महाराज की बाणी चो ख्याल लेके थोड़ी जी मैं थोड़े सामने वजाहत रखी है कि सतगुरु साडे मन की बकायदा गुरबाणी नाल सांझ बनावे ताकि अंदर कुछ प्रेम रस पैदा होवे ते प्रेम हिरदे नूं निर्मल कर देंदा स्वच्छ कर देंदा पवित्र कर देंदा और त्रिपत कर देंदा। और जे किधरे भगती रस बन गई तो फिर जन्म मरण तो रह फिर भव सागर तो पार फिर वह जिहड़ा रस है उहनूं कबीर ने कह दिता उते गूंगे दा गुड़ है कहो कबीर गूंगे गुड़ खाया बूछे तो क्या कहिए उहनूं बयान नहीं किया जा सकता। गुरु नानक देव जी महाराज कहिंदे ने मैं नहीं कह सकता जे हो जाना आखा नाहीं कहना कथन ना जाए। जे मैं उस रस नूं जान भी लिया मैं कहना नहीं क्यों मेरे कहने च आउंदा ही नहीं मैं कह सकदा ही नहीं। क्या हो कथी कथे कथ देखा मैं अकथ ना कथ ना जाए। साहिब कहिंदे ने मैं कथ कथ के वेख लिया मैं बयान नहीं कर सकता मैं वर्णन नहीं कर सकता क्यों विषम विषम विषमे ही भई है लाल गुलाल रंगारे कहो नानक संतन रस आई है ज्यों चाक गूंगा मुस्कारे। गूंगे नु स्वाद आया मुस्कुरा के पे है बेचारा कह नहीं सकता। तो परमात्मा के रस प्रति भगत गूंगे ने कहिंदे नु इतना वड्डा रस है छोटी जी रसना नाल नहीं बयान कर सकते। जो कुछ भी बयान करांगे वह सही नहीं होगा जो कुछ भी बयान करांगे वह थोड़ा होगा वह गूंगे का मुस्कुराना ही होगा इस तो इलावा होर कुछ नहीं होगा। तो साहब श्री गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज की बाणी मनुख की सुरत में मनुख की चेतना भगती तक भगती रस तक लै जाने वास्ते प्रेरणा देती है। और यह कथा कीर्तन एक वसीला है कि कामना के रस तो मनुख उच्चा उठ के प्रेम रस तक पहुंचे ते प्रेम रस तो उच्चा उठ के मनुख भगती रस तक पहुंचे ते जितने चिर तक भगती रस तक नहीं पहुंचया जिंदगी सफल नहीं जीवन सफल नहीं यह फेल हो गया। तो जिवें फेल होया विद्यार्थी मुड़ के उसे क्लास च बैठना पैंदा जिहड़ा फेल हो गया मुड़ के फिर इसे संसार च आना पैगा फिर जन्म लेना पैगा क्योंकि जमया चिक्कड़ विचों जीविया चिक्कड़ विचों हुण मरिया चिक्कड़ विच फिर जन्म चिक्कड़ी च होवेगा और कित्थे होवेगा इक चिक्कड़ी च गया उच्चा उठ नहीं सके फेल हो गया इसे ही क्लास में बैठेगा। पर जो भगती रस तक पहुंच गया संसार तो पार हो गया भव सागर तो पार हो गया मेरे पातशाह ये सौगात सारियां दी झोली च पान ताकि सारियां दा कीता होया सत्संग सफल हो गए हार्दिक तौर पर सारियां दा धन्यवाद। उसी टिक के एकाग्रता दे नाल गुरमत दीआं गल्लां नूं सरवण कीता है ते समा खर्च कीता है दाता तुहाडे समय नूं भाग लावे समय नूं सफल करे भुल चुक लई खिमा दी याचना गजवत के फतेह प्रवान करनी। वाहिगुरु जी का खालसा।